नमस्ते, जय हिंद। मेरा नाम है स्निग्धा भारद्वाज और एक बार आप सबका फिर से स्वागत है योगिक हैक्स फैमिली में। यहाँ हम थेराप्यूटिक हस्त मुद्रा करते हैं और अपनी अपनी तकलीफ़ों को दूर भगाते हैं। चलिए फिर सीखते हैं और प्रैक्टिस करते हैं। आज की मुद्रा है वेट कॉफ। गीली खांसी जो होती है ना, बहुत सारा बलगम यहाँ जमा हो जाता है, कॉफ जमा हो जाता है और फिर जब खांसते हैं तो बहुत दर्द करता है और लगातार खांसी आती रहती है, कंटिन्यूस कॉफिंग हैपन्स। तो इससे पहले कि हम मुद्रा प्रैक्टिस करना स्टार्ट करें, लेट मी क्विकली टेल यू अबाउट 2 to 3 ग्राउंड रूल्स। हम आराम से बैठेंगे, रीढ़ की हड्डी सीधी रहेगी, चाहे सुखासन पे बैठ सकते हैं या वज्रासन और ऑन चेयर और सोफ़ा और बेड, जैसे भी है, बट यू शुड बी सिटिंग ऑन अ फर्म फ्लोर और अ बेड, ठीक है। सेकेंड इज़, जो भी आपने अंगूठियाँ पहन रखी हैं या घड़ी पहन रखी है उसको निकाल के अलग कर दें। थर्ड है, कपड़े लूज़ रहने चाहिए, कंफर्टेबल रहने चाहिए। फोर्थ, बहुत इम्पॉर्टेंट, स्माइल थ्रू इट। तो स्टार्ट करते हैं फिर अपनी मुद्रा। इसमें हम 3 मुद्राएं करेंगे, 5-5 मिनट की हर एक मुद्रा है। आप चाहे तो अलार्म लगा सकते हैं। मुद्रा नंबर 1, सूर्य मुद्रा। रिंग फिंगर, टिप ऑफ द रिंग फिंगर टचिंग द बेस ऑफ द थंब एंड थंब लाइटली टचिंग द टॉप ऑफ द रिंग फिंगर। इसको ऐसे लेके और आराम से अपने थाइस पे या नीज़ पे रख सकते हैं। आंखें बंद कर लें एंड लेट्स टेक अ लॉन्ग डीप ब्रेथ इन एंड ब्रीद आउट। रिलैक्स योर हेड, नेक, शोल्डर्स। एक और गहरी सांस अंदर और छोड़ दें। इसी तरह से आप 5 मिनट तक ऐसी सांस लेते रहिएगा और उसके बाद आप मुद्रा रिलीज़ कर सकते हैं। मुद्रा नंबर 2, इट इज़ कॉल्ड लिंग मुद्रा। ऐसे सारी उंगलियों को आपस में फंसाया और लेफ़्ट थंब ऊपर रहेगा, टिप ऑफ द इंडेक्स फिंगर एंड टिप ऑफ द अदर थंब लाइटली टचिंग ईच अदर, और इसको लेके छाती के पास नियर द चेस्ट। एंड लेट्स स्टार्ट ब्रीदिंग, आइज क्लोज्ड, रिलैक्स द होल बॉडी। लॉन्ग ब्रेथ इन एंड ब्रीद आउट। एक और लंबी सांस और धीरे धीरे छोड़ें। इसी तरह से नेक्स्ट 5 मिनट्स तक आप लिंग मुद्रा में बैठ के सांस लेते रहेंगे। उसके बाद आप मुद्रा रिलीज़ करेंगे। मुद्रा नंबर 3, प्राण मुद्रा। टिप ऑफ द रिंग फिंगर, टिप ऑफ द लिटिल फिंगर लाइटली टचिंग द टिप ऑफ द थंब एंड देन इसको लेके आप अपने घुटनों पे रख सकते हैं या जांघों पे रख सकते हैं। आइज क्लोज्ड, लेट्स ब्रीथ फॉर 5 मिनट्स। टेक अ डीप ब्रेथ इन, ब्रीद आउट। सांस अंदर और छोड़ दें। 5 मिनट्स तक ये मुद्रा लगाए रखेंगे, उसके बाद ये मुद्रा रिलीज़ कर देंगे। अच्छा, तीनों मुद्राएं 5 मिनट्स के लिए हैं, तो टोटल टाइम 15 मिनट का लगेगा। दिन में 3 बार करेंगे इसको। आप अपना ख्याल डेफिनेटली रखिएगा। ये मुद्राएं आपको करनी है दिन में 3 बार, 3 times a day। और जल्दी से फटाफट आई टेल यू सम टिप्स। So if this continuous coughing usually occurs when you are sleeping in the night, so you're not able to sleep. So one tip is you take a light scarf or a shawl and place it around your neck region after doing the mudra in the night before going to sleep. And then once you have placed this, this part remains a little bit warm, and then you will be able to sleep real nice. Let's keep practicing this mudra. Stay healthy, stay safe, and if you like this mudra sequence, like it and share it. Don't forget to subscribe to this channel. Until we meet next, Sangha Chatvam, I belong to you.